छी, ओए ये क्या निकला यार? ओए क्या? छी, साफ करो यार। हमारे खराब तो हाय गाइस, तो आज का मेरा प्रैंक पार्ट 2 फेक स्नीजिंग। और वीडियो पसंद आए तो हमारे मिस्टर आबिद के चैनल को सब्सक्राइब करो। और इसमें बहुत ही फनी है। अभी चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो को एंड तक देखना करना। चलते हैं वीडियो की तरफ। अजीम बोल किधर है? अजीम बोल। आची इधर ही है यार। यार ये क्या निकला यार? ये तो साफ वीडियो बना रहा हूँ यार, वीडियो बना रहा हूँ ख्याल से। यार ये पटेल किधर है? आची यार ये क्या है यार? ये तो साफ कर यार। मजाक करो, वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ। उधर देखो, उधर वीडियो बनाओ। कुछ भी नहीं है क्या? निकल यहाँ से। वीडियो बना, मजाक करो, वीडियो बना रहा हूँ। और गिलू उसके हाथ में कोई लड़के नहीं आओ। कल ये डिस्को बेकरी किधर है? हाँ, और तो अजीम गोट। आची यार ये तो क्या निकला है? साफ करो, कल साफ करो, साफ करो, साफ करो, साफ करो। लड़के ये अजीम गोट किधर है? अजीम गोट। आची ये यार ये Run. वीडियो बना, वीडियो बना रहे हो यार। लड़के पटेल की तरह। पटेल आची। ओ ये क्या यार? Run. ओए दिन हुई, उसको कौन बचाएगा? उसको ओए आ जाओ, वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो आ जाओ। ये पटेल की तरह। आची यार ये क्या निकला यार? ये तो साफ यार मैं कौन गए? नहीं कपड़े से यार मैं आपका रंगा है। आप कर जैसे उगो जैसे नीचे लड़के दुराजी की तरह। आची यार ये क्या है? गाड़ी गाड़ी का ये दुराजी की तरह है। आची ओ ये क्या निकला? ये तो साफ मुझे छोड़ ये अजीम गोड की तरह है। आची ये क्या है यार? पता नहीं क्या। अज नचन दे मैनू नचन दे, रज नचन दे। अंगा बस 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 बस। अंकल सही है। अजीम गोड की तरह है। अजीम गोड। आची ये रोड पकड़ो छी सीधा जाओ। ये क्या निकला यार? ये तो साफ लोने पागल है क्या? नया कपड़ा है यार, नया कपड़ा है यार। Run. ये अजीम गोड की तरह यार। आची ओ ये क्या निकला यार? ये तो साफ उड़ा देगा। तो ये पटेल किधर है? आची ओहो ये क्या निकला यार? ये लो साफ करो, साफ करो, साफ करो। अच्छी साफ करो यार। अरे कपड़े हमारे खराब साफ करो यार, साफ करो यार, साफ करो यार, साफ करो यार, साफ करो। और कपड़े गंदे यार। नया सूट है नया। लड़के यार ये दुराजी किधर है? दुराजी छी ओए ये क्या निकला यार? ओ क्या क्या हो गया? लड़के अजीम गोड किधर है? अजीम गोड। आशी ये यार ये क्या? ये तो साफ Run.
हाँ, ओए, मजाक कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ।